हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। आज रविवार संध्यारे देश दुनिया राज्यर अनेक बड़ गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक आसी। आसतु नजर पकाइबा आज संध्या समय आसीथिबा बड़ गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक कौन रही। तेज नुआ करी आम चैनल को आसी वीडियो को प्रथम गोटे लाइक करूँ, यह सहित चैनल को सब्सक्राइब करने सहित ऑल बेल आइकन को प्रेस कर दिंतु एवं आपणकर सुंदर मतामत दिंतु। नंबर 1, पिलामाने पढ़िबे साइबर पाठ। पिलामानक पई मिलिबो साइबर सुरक्षा हैंडबुक। चिंता बढ़ाइलाणी साइबर अपराध। सारा देश में पिलामानक ठारू आरंभ करी वयस्क पर्यंत समस्ते ठकामीर शिकार होउचंती। विशेषकर युवपीढ़ी माने अधिक क्षतिग्रस्त हेउथिबारु केंद्र स्वराष्ट्र मंत्रालय पक्षरु एक स्वतंत्र एक्शन प्लान प्रस्तुत करा जाउची, जेउथिरे उच्च शिक्षानुष्ठान गुड़िकर छात्र छात्री मानकु प्राथमिकता दिया जाउची। उच्च शिक्षानुष्ठान गुड़िकरे साइबर अपराध संपर्क कर्मशाला प्रतियोगिता आयोजन करने को परामर्श दिया जाइछि। नंबर 2, ओएसआरटीसी रे सामिल हेबो आउ नुआ 180 बस। राज्य तथा अंतरराज्य गमनागमन व्यवस्था को अधिक सुदृढ़ करने पाई ओडिशा राज्य सड़क परिवहन निगम ओएसआरटीसी आउ पादे आगक बढ़ी। राज्य रे नुआ 180 एसी डिलक्स, नॉन एसी डिलक्स, स्टैंडर्ड एक्सप्रेस चलाइबा पाई योजना करा जाउची। यह सहित राज्य बाहर को 10टी नुआ भल्वो बस चलाचल करने को योजना करा जाउची। एथिपाई समस्त प्रकार प्रस्तुति सरीची। खूब शीघ्र एही बस गुड़िक राज्य तथा अंतरराज्य रे चलाचल करने को मुख्यमंत्री यह उद्घाटन करेंगे बोली जनापड़ी। तेबे पूर्वर राज्य में 2टी भल्वो बस भुवनेश्वर कोलकाता एवं अन्य 2टी कोरापुट जयपुर आंध्र प्रदेश राजमौली जाउची। नंबर 3, अंतर्जातीय विमान चलाचल उपरे प्रतिबंधक बढ़ाइला भारत। अंतर्जातीय यात्रीवाही विमान चलाचल उपरे प्रतिबंधक बढ़ाइला भारत। कोरोना भाइरस वृद्धि जोगु विमान चलाचल उपरे रोक लगा जाइथिला। एही स्थगितादेश को सेप्टेम्बर 30 तारिख पर्यंत वृद्धि करा जाइछि। ए नै विमान चलाचल मंत्रालय पक्षरु रविवार दिन कुहा जाइछि। बेसामरिक विमान चलाचल निर्देशालय आहुरी मध्य कहिछि जे कर्तृपक्षଙ୍କ द्वारा मनोनीत मार्ग रे अंतर्जातीय निर्धारित विमान को अनुमति दिया जाई पारे। नंबर 4, स्वच्छता तालिका रे प्रथम स्थान रे इंदौर, कहिले प्रधानमंत्री। देशर स्वच्छता तालिका रे प्रथम शहर भाव में इंदौर स्थान पाइजे, जहाको नहीं आज मन की बात कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दीर्घ वर्ष धरी इंदौर एपरी सफलता को प्रशंसा करिसेंती। मन की बात कार्यक्रम को संबोधन करने बेले मोदी कहते जे उत्तर प्रदेश इंदौर दीर्घ वर्ष धरी स्वच्छता मान्यतार प्रथम स्थान में रही। नंबर 5, कमुची कोरोना। सेप्टेम्बर रे आहुरी कोहल हेब कटकणा। आउ 2 दिन पर शेष होइजिब अगस्ट मासर कटकणा। तेणु सेप्टेम्बर मासरे कौन हेब ए नै चर्चा लगी रही। कटकणा को आहुरी कोहल कराजिबो ना पर्वपर्वाणी को देखि सरकार कटकणा को बलवत्तर रखिबे, यह उपरे एबे नजर रही। तेबे एहारी भितरे कोरोना संक्रमण कमुथिबा देखि अगस्ट मासर गाइडलाइन रे अनेक कोहल करिथिले सरकार, किंतु सरकार राति कर्फ्यू बलवत्तर रखिथिले। सेहीपरि कटक, भुवनेश्वर और पुरी सहर में सप्ताहांत सटडाउन जारी करा जायथिला। ए सब सेप्टेम्बर मासरे कोहल करा जाई पारे। नंबर 6, एसीबी रे आरंभ है एक्मो चिकित्सा। गतकाली भर्ती होइथिबा महिला स्वास्थ्य अवस्था स्थिर। कटक एसीबी बड़ मेडिकल रे आरंभ होइछि एक्मो चिकित्सा। डाक्तर मनोज पट्टनायक अधीन में यह चिकित्सा आरंभ होइछि। गतकाली एसीबी कोविड आईसीयू रे भर्ती होइथिबा अति संकटापन्न अवस्था चिकित्साधीन जड़े महिला अन्नपूर्ण नायक को एबे एक्मो यूनिट रे भर्ती करा जिबा परे तांकर चिकित्सा आरंभ करा जाइछि। एबे तांकर स्वास्थ्य अवस्था स्थिर रहिथिबा जणा पड़िछि। नंबर 7, लघुचाप प्रभाव में राज्य में विभिन्न स्थान में वर्षा जारी। लघुचाप प्रभाव में राज्य में वर्षा होउछि। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में सृष्टि होइथिबा लघुचाप एबे यार प्रभाव में राज्य में विभिन्न स्थान में वर्षा जारी रही। केतक स्थान में प्रबल वर्षा मध्य होइथिबा पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना प्रदान करा जाइछि। तेबे लघुचाप प्रभाव में आसंता काली पर्यंत सामान्य मध्यम धरणर वर्षा जारी रहिबो। यह सहित केतक स्थान में प्रबल वर्षार संभावना रही। एथिपाई अनेक जिला गुड़ी को येलो वार्निंग जारी करिछि भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र। नंबर 8, राज्य में आज पुणे 119 पिलांको कोरोना। गत 24 घंटा मध्य राज्य में 849 जन कोरोना आक्रांत चिन्हट होइछंती। एमानक मध्यरु 491 जन संगरोध केन्द्ररू एवं स्थानीय अंचलरू 358 जन आक्रांत चिन्हट होइछंती। तेबे एहारी मध्यरु 119 जन 18 वर्षर कम बयसर शिशु माने थिबा जणा पड़िछि। राज्य में आज खोर्धा जिले में सर्वाधिक 361 जन आक्रांत चिन्हट होइछंती। सेहीपरि आज राज्य में 69 जन आक्रांत मृत्युवरण करिसेंती।
नंबर 9 सेप्टेम्बर 1 तारिख में विधानसभा मौसुमी अधिवेशन एवं चली विधायक मानकर कोरोना परीक्षा। सेप्टेम्बर 1 तारिख विधानसभा मौसुमी अधिवेशन आरंभ होगा जाऊँगी। कोरोना कटकणा भितर गृह चलवा नहीं घोषणा करा जाइछि। तेबे आज विधायक एवं मंत्री मानकर कोरोना टेस्ट करा जाउछि। एथर अधिवेशन में मोट 8टी कार्य दिवस रही 10:30 रु 1:30 और 4 रु 6 पर्यंत चलिब गृह कार्य। मुलतवी प्रश्न उपरे आलोचना हेब। नंबर 10 यौन उद्देश्य न रखी नाबालिकार गाल को छुईबा यौन निर्यातना नुहे कहले बॉम्बे हाईकोर्ट। बॉम्बे हाईकोर्ट कहते जे यौन उद्देश्य न रखी नाबालिकार गाल को छुईबा पोक्सो 8 अनुसार यौन निर्यातना नुहे। 13 मास जेल रे बिताइबा परे 46 वर्षीय जड़े वयस्क चिकेन विक्रेता को यह मामला रे कोर्ट आज जमीन प्रदान करिसेंती। कोर्ट कहते जे साक्ष्य प्रमाण नथिपत्र यह स्पष्ट होउछि जे यौन लालसा रखी से नाबालिकार गाल को छुई नाहंती। नंबर 11 हरियाणा रे पुणी तेजिला चाषी आंदोलन। हरियाणा रे आंदोलनकारी कृषकों उपरे लाठी चार्ज कला पुलिस। हरियाणा बस्तार टोल प्लाजा निकट में कृषक माने आंदोलन करुथिबा बेले अति दयनीय भाव में लाठी चार्ज करा जाइछे। यार वीडियो एबे भाइराल हेबार लागिछे। यार प्रतिवाद रे आज कर्नल रे महापंचायत डाकिछि कृषक महासंगठन। नंबर 11 जनधन योजना को 7 वर्ष पूरिला। समस्त निकट में बैंक सेवा पहुँचाइबा लक्ष्य नहीं आरंभ करा जाइथिबा जनधन योजना को 7 वर्ष पूरीछि। 2014 अगस्त 28 तारिख में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यह योजनार शुभारंभ करथिले। 2021 अगस्त 21 तारिख सुधा यह योजना अधीन में 43.04 कोटी बैंक खाता खोल जा सारी। से 55.47% खाता महिला नाम खोल जाइथिबा बेले 66.69% खाता ग्रामांचल और अर्ध सहरांचल खोल जाइछि। नंबर 12 ट्रैफिक नियम भांगिले अध घंटा मिलिबो ट्रैफिक चाकरी। किछि लोक ट्रैफिक नियम को कड़ाकड़ी भाव में पालन करू नथिबा बेले आउ किछि लोक नियम उल्लंघन करुथिबा देखिबाको मिलिछि। एभली नियम उल्लंघनकारी को उचित दंड देबा पई एक नियारा कैंपेन आरंभ करिछि इंदौर पुलिस। तेबे ट्रैफिक नियम उल्लंघन कले एबे एमानकु अध घंटा पर्यंत ट्रैफिक दायित्व संभाळिबाको दिया जाउछि। मध्य प्रदेशर इंदौर रे एभली किछि दृश्य देखिबाको मिलिछि। नियम उल्लंघनकारी को एभली ढंगरे दंड देउछि पुलिस। ट्रैफिक नियम उल्लंघन कले अध घंटा पर्यंत ट्रैफिक ड्यूटी करिवे संपृक्त व्यक्ति। नंबर 13 देश में बढ़ुची कोरोना आक्रांतों संख्या। गत 24 घंटा मध्य देश में 45,083 जन नूतन आक्रांत चिन्हट होती। तेबे 24 घंटा मध्य पूरा देशरू 460 जन व्यक्ति आज मृत्युवरण करते। या सहित देश में मोट कोरोना आक्रांतों संख्या 3,26,95,030 रे पहुँचला। सेहीपरि देश में एवं मोट मृत्यु संख्या 4,37,830 रे पहुँचला। तेबे देश में एवं विभिन्न हॉस्पिटल रे एक्टिव अच्छा 3,68,558 जन एक्टिव केस। नंबर 14 ओहरिले अमेरिकीय सेना। तालिबान कब्जारे एवं काबुल विमान बंदर। तालिबान कब्जारे काबुल विमान बंदर 3टी गेट्रु ओहरिले अमेरिकीय सेना। ड्रोन स्ट्राइक पर आतंकी साबाड़ होइथिबा बेले आउ आतंकी हमला हेब नाही बोली आशा करा जाउछि। गतकाली संध्यारे गोलीमाड़ होइथिबा बेले स्थिति को तुरंत निज अधीन को आनिथिला अमेरिकीय सेना। तेबे अगस्त 31 तारिख सुधा अमेरिका अफगानिस्तान रु सेना प्रत्याहार करिबो बोली कहिछि। नंबर 15 पुणी काबुल विमान बंदर रे होई पारे आक्रमण सतर्क कराइले जो बाइडेन। पुणी थरे काबुल विमान बंदर उपर होई पारे आतंकी आक्रमण। आउ 24 रु 36 घंटा मध्य आतंकी घटाई पारती काबुल विस्फोरण भली घटनार पुनरावृत्ति। अफगानिस्तान अमेरिका ड्रोन ऑपरेशन पर एभली आशंका करिछि अमेरिका। नंबर 16 पारा ओलंपिक रे भारत को मिला सफलता। पारा ओलंपिक रे भारत को सफलता मिली। टोकियो रे खेला जाइथिबा पारा ओलंपिक रे टेबल टेनिस प्रतियोगिता रे रूपा पदक जीतिले भारतर भाविना बेन पटेल। पारा ओलंपिक रे पदक जीतिबारे से हेउचंती द्वितीय भारतीय महिला। तेबे एही अवसर रे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद एवं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भाविना को अभिनंदन जणाइचंती।